अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको एलर्जिक रेनाइटिस का मसला है, उनको छींकें आती हैं, बार बार ज़ुकाम हो जाता है, डस्ट उनको तकलीफ़ देती है और जब भी मौसम चेंज होता है उनको छींकें आना शुरू होती हैं, नाक से पानी आता है, आँखों में ख़ारिश होती है। ऐसे अफराद ये वीडियो जो है वो गौर से देखें। होता ये है कि ये जो एलर्जी होती है आम तौर पर लोग क्या करते हैं कि वो एंटी हिस्टामिन मेडिसिन या स्टेरॉयड मेडिसिन जो है ना वो यूज़ करते हैं, जिससे क्या होता है कि उनको वक्ती तौर पर फ़र्क पड़ता है। जैसे ही वो मेडिसिन का असर ख़त्म होता है, मर्ज़ जो है वो दोबारा आ जाता है। होम्योपैथी जो है इसका मुकम्मल इलाज करती है। होम्योपैथी में मर्ज़ को दबाया नहीं जाता। दबाने से मुराद ये है कि जब आप वक्ती ट्रीटमेंट लेते हैं या वक्ती तौर पर एंटी एलर्जिक मेडिसिन लेते हैं जो उनको दबाती हैं, क्योर नहीं करती। लेकिन होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ये ऐसे अमराज को मुकम्मल तौर पर ठीक करती है और मरीज़ का जो इम्यून सिस्टम है, जो कि डिस्टर्ब हो चुका है, जो मामूली चीज़ों के ऊपर ज़्यादा रिस्पॉन्ड करता है और ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ये उस इम्यून सिस्टम को ठीक करती है, मरीज़ की कुव्वत मुदाफ़त को बेहतर करती है, जिसकी वजह से जिस्म जो है वो ख़ुद इस मर्ज़ को ठीक करता है। फिर होता ये है कि हम मरीज़ का जब इलाज करते हैं तो उसमें इंडिविजुअलिटी जो है उसको देखा जाता है, उसके मरीज़ की इनफरादियत को देखा जाता है। अब मैं यहाँ इनफरादियत की बात आपको समझाऊँ तो वो इस तरह है कि एक आदमी जो है उसको सिर्फ जब फूल खिलते हैं, जब बहार का मौसम आता है तो उस वक़्त इसका अटैक होता है। अब एक आदमी वो है कि वो ज़रा सी डस्ट में चला जाता है तो उसको ये प्रॉब्लम हो जाती है। अब तीसरा आदमी जो है वो खुशबू सूंघ लेता है तो उसको छींकें आना शुरू हो जाती हैं। अब 3 पेशेंट की मैंने आपको मिसाल दी है। इन 3 पेशेंट्स के अंदर जो सेंसिटिव होने का मसला है, जो एलर्जिक होने का मसला है, वो तीनों में डिफरेंट है। ठीक है। अच्छा, एक और बात मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर उनको छींकें आ रही हैं तो वो एसी वाले कमरे में चले जाएं तो उनको सुकून महसूस होता है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो ज़रा सी ठंडी हवा में चले जाएं, ज़रा सी उनको ठंडी हवा लग जाए तो उनको छींकें आना शुरू हो जाती हैं। यानी हम मरीज़ का मजाज, उसकी इनफरादियत को देखते हुए मेडिसिन का चुनाव करते हैं। फिर मेडिसिन जो है ये हर मरीज़ के लिए इसकी पोटेंसी जो है वो भी डिफरेंट होती है, इसके रिपीट करने का तरीका भी डिफरेंट होता है। अगर मैं होम्योपैथिक तरीका इलाज की बात करूँ तो होम्योपैथी में 200 से ज़्यादा मेडिसिन ऐसी हैं जो एलर्जिक रिनाइटिस के लिए या हे फीवर के लिए इस्तेमाल होती हैं। अब उन 200 मेडिसिन में से चंद मेडिसिन को चूज़ करना या एक मेडिसिन को मरीज़ के लिए चूज़ करना जो होता है ये डॉक्टर का कमाल है। फिर इसमें जो डाइट होती है वो भी मरीज़ के लिए बहुत ज़रूरी होती है कि आपने जिस चीज़ से आपका सिस्टम जो है वो एलर्जिक है उसको आप बंद करें। अब मैं यहाँ चंद होम्योपैथिक मेडिसिन की मिसाल देता हूँ, जैसे डलका मारा है, जैसे इलियम सीपा है। अब इलियम सीपा मेडिसिन जो है ये प्याज से बनती है, आम एक चीज़ है, लेकिन जब ये प्याज का जूस जो है पोटेंटाइज हो जाता है तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा डायनामिक पावर आ जाती है जो कि इंसान की कुव्वत मुदाफ़त को बहुत हद तक ठीक कर सकती है। तो अगर आप या आपका कोई अजीज़ जो है वो इसकी नाक की एलर्जी या सांस की एलर्जी यही आगे चल के जो है वो दमे की शक्ल इख्तियार कर लेती है, तो अगर आप इस मर्ज़ में मुब्तला हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर अपना मैसेज रिकॉर्ड कराएं, हमसे सवाल करें, हम मज़ीद आपको इसके बारे में इंशाल्लाह रहनुमाई देंगे।